आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ मटन करी फुल देसी स्टाइल में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। यहाँ पे मैं 1 किलो मटन लिया हूँ और मटन को अच्छे से वॉश कर लिया हूँ। आज हम मटन को 2 स्टेप में बनाएंगे। फर्स्ट स्टेप में मटन को प्रेशर कुकर में गलाएंगे और सेकंड स्टेप में कढ़ाई पे मटन की मसाला तैयारी करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं 2 आलू लिया हूँ, उसका छिलका निकाल के 8 से 9 पीसेस कर दिया हूँ। 3 स्पून मस्टर्ड ऑयल, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हो, बट मस्टर्ड ऑयल पे मटन बहुत अच्छा बनता है। दो स्पून हल्दी पाउडर, 1 स्पून जीरा पाउडर, 1.5 स्पून रेड चिली पाउडर, वो भी कलर वाला, 2.5 स्पून नमक, स्वाद के अनुसार। नमक कम होगा तो चलेगा, बाद में आप जरूरत के हिसाब से आप यूज कर सकते हो। यहाँ पे मैं हाफ कटोरा के हिसाब से थोड़ा ज़्यादा पानी यूज कर रहा हूँ। ज़्यादा पानी यूज करने का ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम मिला लेंगे। प्रेशर कुकर के ढक्कन लगा लेंगे। कम से कम 3 सीटी लगाएंगे, 1 हाई फ्लेम पे और 2 लो फ्लेम पे। 3 सीटी लगने के बाद तुरंत प्रेशर कुकर के ढक्कन नहीं निकालेंगे, उसको ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो मटन हमारा कितना बढ़िया से गल गया है और आलू भी। तो चलिए सेकंड स्टेप की तैयारी करते हैं। कढ़ाई को गैस पे रख दिया हूँ। आप देख सकते हैं तेल हमारा गर्म हो गया है। यहाँ पे मैं 2.5 स्पून मस्टर्ड ऑयल यूज किया हूँ। मैं यहाँ पे साबुत मसाला में 2 इलायची, 3 लौंग, 4 से 5 काली मिर्ची और 3 तेजपत्ता यूज किया हूँ। 3 ऑनियन का ग्राइंड किया हुआ पेस्ट, थोड़ा सा पानी और अच्छे से मिला लेंगे। जिंजर, गार्लिक एंड जीरा का एक साथ ग्राइंड किया हुआ पेस्ट यूज कर रहा हूँ, लगभग 2.5 स्पून होगा। एक स्पून हल्दी, 2.5 स्पून रेड चिली पाउडर, अच्छे से मिला लेंगे।
1 स्पून मटन मसाला। उसके बाद मसाला को अच्छे से भुनेंगे। यहाँ पे मैं 1 टमाटो और कश्मीरी रेड चिली साबुत वाला मिक्सी में पीस लिया हूँ और उसका पेस्ट यूज कर रहा हूँ, जो मसाला की कलर बहुत अच्छा आएगा। मैं 2 टाइप का रेड चिली यूज किया हूँ। जो कश्मीरी रेड चिली है वो कलर के लिए यूज किया हूँ और जो रेड चिली पाउडर है वो स्पाइसीनेस के लिए यूज किया हूँ। टमाटो और मसाले को अच्छे से मिलाएंगे। कम से कम 2 मिनट के लिए भुनेंगे। यहाँ पे मैं मटन की जो चर्बी है उसको हम मिलाएंगे और 4 से 5 मिनट के लिए भुनेंगे। गैस को हम यहाँ पे लो फ्लेम पर रखेंगे और बीच बीच में मसाले को चलाते रहेंगे। मसाला हमारा जल जाएगा। यहाँ पे मैं जो हमारा मटन की पानी था उसको यूज किया हूँ। कोई भी अलग से जो नॉर्मल वाटर और गर्म पानी है उसको यूज नहीं किया हूँ। आप भी ज़रूर मटन का पानी यूज करें मसाला भुनने की टाइम में, और बाहर से कोई भी पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है। तब जाकर हमारा मटन बहुत अच्छा बनेगा और खाने में भी बहुत टेस्टी होगा। अब मसाले और मटन की चर्बी एक साथ भुनेंगे कम से कम 5 से 6 मिनट। मैं हमेशा बोल रहा हूँ, मैं कोई भी नॉर्मल पानी और गर्म पानी यूज नहीं किया हूँ अभी तक। आप भी ज़रूर इस बात का ध्यान रखें। आपको लगता है तो पानी ज़रूरत है तो आप थोड़ा सा यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं कहीं पे भी यूज नहीं किया हूँ। अब हमारा मसाला रेडी हो गया है और यहाँ पे मैं मटन को डाल रहा हूँ।
मैं मसाला बनाने के टाइम में नमक यूज नहीं किया था, तो अब यूज कर रहा हूँ। गैस को लो फ्लेम पे रखें। यहाँ पे मैं आलू को ऐड कर रहा हूँ। उसको मैं अलग से निकाल के रखा था। मटन हमारा परफेक्ट बन के रेडी हो गया है। चलिए प्लेटिंग करते हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया दिख रहा है, खाने में बहुत स्वादिष्ट है। मटन हमारा कितना बढ़िया दिख रहा है। इस रेसिपी को घर पे बना के जरूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताइए आपको ये रेसिपी कैसा लगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।